ये वीडियो सैमसंग A15 बैटरी कनेक्टर प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में मुकम्मल रहनुमाई फराहम करती है। अगर आपका सैमसंग A15 ऑन नहीं हो रहा या चार्जिंग नहीं हो रही तो उसकी बड़ी वजह बैटरी कनेक्टर का ख़राब होना हो सकता है। इस वीडियो में हम बैटरी कनेक्टर पनस की जांच, वोल्टेज टेस्टिंग, जंपर सॉल्यूशन और ख़राब कनेक्टर को तब्दील करने का आसान और आजमूदा तरीका बताएंगे। ये गाइड प्रोफेशनल मोबाइल टेक्नीशियंस और बिगिनर्स दोनों के लिए मौजू है। दुरुस्त मरम्मत और बैटरी कनेक्शन की बहाली के लिए वीडियो आखिर तक देखें और अपने सैमसंग A15 को मुकम्मल पावर के साथ बहाल करें।